अरे, ये क्या था? फ्रिज को क्या हो गया? इतनी जोर से आवाज क्यों आए? चिंटू। मोंटू, ये नॉर्मल आवाज नहीं है। तुम्हारे फ्रिज ने अभी अभी हमसे बात करने की कोशिश की है। मोंटू। बात? फ्रिज बात करता है? चिंटू। ऑफ कोर्स, ये लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है। इसको साइलेंट सिग्नल कहते हैं। चिंटू। हेलो फ्रिज देवता, क्या हुआ? क्यों चीखा? सब ठीक है अंदर? चिंटू। सन लिया। मोंटू, फ्रिज बोल रहा है कि इसको गर्मी लग रही है और इसको छुट्टी चाहिए। मोंटू। चिंटू, वो पिलो क्यों डाल रहा है? चिंटू। चिल, मैं इसको कंफर्ट जोन दे रहा हूँ। अब ये सो जाएगा। मोंटू। इसके साथ रहकर मेरा दिमाग भी साइलेंट सिग्नल देने लग जाएगा।